भाभी जी बोलती है अरे देवर ये कौन सा गेम है। और देवा भाई अरे भाभी जी झटके वाला गेम। और भाभी जी बोलती है अरे फूट नहीं रहा है। फिर बोलता है अरे भाभी जी मैं भी कोशिश कर रहा हूँ, फूट नहीं रहा है ये तो। और मेरा तो पीट गया। अरे वाह भाभी जी मजा आया। अरे वो मैं तो घबरा ही गई थी देखने से पहले। अब हमारा कब होगा आगे देखने से पहले। बेटा मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती मंत्र। फिर भाभी बोलती है अरे तुम लोगों का कब फूटेगा। फिर भाभी बोलती है अरे देवा जी थोड़ी शर्म कर लो, भाभी का तो नहीं है तो भी उन्होंने फोड़ दिया और तुम्हारा है तो भी अब से नहीं फूटा। अरे अब कोशिश